Please help me welcome on the stage again, coming all the way from Pune, EDC Goenkem, Sanjay and Sharoj Sela. In fact, you should give a big clap for all the leadership of West Bengal. Unbelievable, uncreditable, you know, ये जो leadership है यहाँ पे, because recognition ये business का सबसे अहम हिस्सा है. और उन्हीं को रिकॉग्नाइज किया जाता है कि यू नो जिन्होंने कुछ करके दिखाया है. सो आई हैव सम नेम्स यहाँ पे. ऑफ कोर्स ऑल द यू नो होस्ट एंड ये जो वार्म अप होस्ट रिकॉग्निशन होस्ट है, और इनके लिए भी आप जोरदार तालियां बजा सकते हैं, राइट. एंड ऑल द सफायर्स एंड एमरल्ड्स, उनके लिए जोरदार तालियां हो सकती है. फाउंडर एमरल्ड्स, ऑल सफायर्स. And I have names, you know, जो leaders हैं, Dr. Debapi and Beena Roy. जोरदार तालियां उनके लिए. Partha Pratham and Devika Datta. Give a big clap. Kaushik and Shubha Datta. Prasanta and Geeta Bhattacharya. जोरदार तालियां होनी चाहिए. Ashish and Chandana Sarkar. Professor LK and Archana Ghosh. Kiriti and Shashwati Das Gupta, and of course Subhashish and Sujata Ghosh. I think this is the incredible, you know, leadership yahan pe. Bahut hi badhiya inhone example set kiye hai aap sab logon ke liye. And because these people, they are leading the whole business here. So in fact aaj ka ye BBS khatam hone ke baad hum log to chale jayenge, lekin you are going to remain with these people. So आपके लिए ये role models हैं. बहुत बार यही होता है कि you know घर की मुर्गी दाल बराबर है कि नहीं, वो हमें लगता है, you know same situation पूना में मेरे group के साथ है. Because you know हम हमेशा साथ में होते हैं तो familiarity breeds contempt. तो हमें वो कभी कभी you know we start underestimating these people. We start you know accepting, you know चल रहा है यार, है कि नहीं. But I can tell you, these people, they are the real stalwarts. They are holding the flag of Amway Brit worldwide, and they are making the road for all of you. So give a big hand to all the West Bengal leadership. Unbelievable. So dosto, jaise in any field of endeavor, success kis chidiya ka naam hai, hai ki nahi. Hum, everybody wants to be successful. Sabko kamyabi chahiye. To ye success kahan milta hai, hai ki nahi. That is what all of us we are looking for. It's not that you know हमने एमवे का बिजनेस का यू नो फॉर्म साइन कर लिया या दो चार प्रोडक्ट हमने खरीद लिए तो इट डजेंट मीन दैट आई एम सक्सेसफुल. एमवे ज्वाइनिंग इज फ्री, सक्सेस इज नॉट फ्री. बहुत बार ये होता है कि लोग बोलते हैं कि मेरे पास भी एमवे का कार्ड है. दैट डजेंट मीन सक्सेस. इट इज जस्ट यू आर अटैच्ड, यू आर एसोसिएटेड विद द कंपनी, बट दैट नंबर मीन्स अ लॉट फॉर यू. शायद यू नो बहुत बार लोगों के पास जाते बात करते तो उनको पता भी नहीं होता है, हाँ हमारा भी ये कार्ड है लेकिन वो किधर पड़ा है, क्या नंबर है, चालू है कि नहीं, पता ही नहीं है. सो यू नो पीपल डोंट नो व्हाट दे डोंट नो. दैट इज द होल पॉइंट. अगर आप देख रहे हैं कि ये सारे लोग सक्सेसफुल है, इतना ये बढ़िया ये बिजनेस हो रहा है आगे इंडिया में, पूरे दुनिया में रादर, तो इसकी कोई वजह होनी चाहिए. व्हाई मेजॉरिटी पीपल दे डोंट बिकम सक्सेसफुल, that's the main thing. Because mere khayal se number one thing, people are not ready to take information. Pehli cheez hai ki log information lena hi nahi chahte. Ignorance, mujhe sab pata hai, I know everything, that kind of attitude. Ye kaun batane wala hai mujhe how to become successful, how to make money, I know everything, mujhe kaun bata sakta hai. So jab tak ye ego hamare dimag se nahi baju hat jata hai, तब तक हम लोग लिसनिंग मोड में नहीं आते, तब तक हम लोग सीख नहीं पाते. एंड आई थिंक दिस इज द बेस्ट फोरम टू टेक द फर्स्ट स्टेप. दिस काइंड ऑफ यू नो यूजिंग द सिस्टम, प्लगिंग योर सेल्फ इन टू द सिस्टम इज द बेस्ट फोरम. दैट्स द राइट थिंग टू डू. मैं जानना चाहता हूं कि कितने लोग हैं तरह का सेमिनार पहली बार अटेंड कर रहे. कैन यू प्लीज स्टैंड अप, कैन आई सी द न्यू पीपल, कैन यू या See this. Welcome. जोरदार तालियां हो सकती है इन सब के लिए.
कांग्रेचुलेशंस एंड थैंक यू वेरी मच. सो इसी तरह हम भी किसी फंक्शन में पहली बार गए थे. दैट इज व्हाट आई वांट टू टेल यू. जर्नी बिगिंस फ्रॉम द वन स्टेप. डायरेक्टली हम लोग ये स्टेज के ऊपर, डायरेक्टली हमें यहां आने के बाद माइक नहीं दिया किसी ने. सो जिस तरह से आप लोग पहली बार आए हैं, उसी तरह आई स्टिल रिमेंबर वेरी वेल 9th May 1998 SNDT कॉलेज जुहू ग्राउंड्स. मुझे पता चला कि कुछ सेमिनार वहां पे होने वाला है विच इज रिलेटेड विद एमवे. उस वक्त सिस्टम क्या है क्या कुछ पता नहीं था. एंड आई वेंट देयर. नॉर्मली पूना से बंबई जाएंगे तो हमें बंबई का इतना आइडिया नहीं होता है, तो हम लोग थोड़ा दो चार घंटे जल्दी पहुंचे. एंड द फंक्शन वॉज अरेंज ऑन अ प्लेन, यू नो, ह्यूज ग्राउंड, प्ले ग्राउंड. फंक्शन शुरू, यू नो, एंट्री शुरू होने में 2-3 घंटा टाइम था. इतना जल्दी मैं पहुंच गया था. और वहां जाके, यू नो, तो पता नहीं था, लेकिन तो मैंने अंदर झांक के देखा कि अंदर क्या होने वाला है. बहुत ह्यूज स्टेज था, बहुत सारे अरेंजमेंट्स थी. एंड मोर इंपॉर्टेंटली आई सॉ द चेयर्स, ऑलमोस्ट 10,000 चेयर्स एम्प्टी, क्योंकि फंक्शन अभी एंट्री शुरू नहीं हुई थी. अंदर कुछ होने लगा. यार इतने सारे चेयर्स लगाए हैं, इतना सारा अरेंजमेंट है, इसका मतलब कुछ तो होने वाला है. फर्स्ट फंक्शन, माई फर्स्ट फंक्शन. और वो जैसे एंट्री शुरू हो गई, हम लोग जाके बैठे, सब कुछ इंग्लिश में हो रहा था, कुछ पता नहीं चल रहा था. कुछ डॉक्टर्स आए, कुछ इंजीनियर्स आए, कुछ सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, रिसर्च साइंटिस्ट, सब लोग आते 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 बात करते गए. उन्होंने अपने बारे में बताया, बिजनेस के बारे में बताया. फंक्शन चलते गया चलते गया. लास्ट में फंक्शन खत्म होने के लिए 15-20 मिनट बाकी थे, उस वक्त एक अनाउंसमेंट किया गया. एंड इट वॉज अनाउंस दैट यू नो एक लास्ट स्पीकर है, एंड शी वॉज अ लेडी. उनका नाम था रूबी मायर्स. उनको स्टेज के ऊपर लाया गया, पूरा अंधेरा किया था, स्पॉटलाइट में सिर्फ वो लेडी दिख रही थी. शी वॉज सिटिंग ऑन अ व्हील चेयर के ऊपर बैठ के उन्होंने फिर बात करना शुरू किया. वो फिलीपींस से आई थी. इंडिया में बिजनेस शुरू हुआ उसके पहले एक साल बिजनेस वहां पे शुरू हुआ था. इंडिया में 6 प्रोडक्ट थे उस वक्त, फिलीपींस में 4 प्रोडक्ट थे उस वक्त. और वो लेडी, शी वॉज अ टीचर बाय प्रोफेशन, और जैसे बताते गई उसने कहा कि इंडिया के पास हमसे दो प्रोडक्ट ज्यादा है एमवे के. और इतना होने के बावजूद शी वॉज पैरालाइज, शी वॉज हैंडीकैप, शी वॉज, यू नो, किसी को सहारे की जरूरत है उसको. इतना होने के बावजूद वो एक साल में फिलीपींस में डायमंड बन चुकी थी. फिनिश, रेस्ट इज द हिस्ट्री. संजय शेलार को बस उतना ही सुनना था, उतना ही देखना था. दैट इज द मैजिक पॉइंट इन योर, मैजिक मोमेंट जिसे बोलते हैं हम लोग. व्हाट यू नीड टू बिकम सक्सेसफुल, नथिंग, जस्ट एक सेकंड, एक फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड. किसी का एक स्टेटमेंट, किसी का एक वर्ड, कोई व्यक्ति, कोई एक क्षण आपकी जिंदगी में वो मैजिक कर देगा. और उसके बाद में आप बोलेंगे यस, इनफ इज इनफ, आई एम गोइंग टू डू इट. उस वक्त मैं उस फंक्शन में गया था मैनेजर का टाइटल लेके. मैनेजर, मैं भारत फौज में मैनेजर था, मैनेजर संजय शेलार. लेकिन जैसे वो फंक्शन खत्म हो गया, उससे जब मैं बाहर निकला, तब मैं डायमंड संजय शेलार बन चुका था. दैट्स द पावर. इट टेक्स वन डिसीजन. उसके बाद आके हमने क्या किया? कुछ नहीं. अगेन, देयर इज नो शॉर्टकट इन एमवे. एमवे इज द शॉर्टकट. मैंने मेरा 18 साल का जॉब एमवे बिजनेस में आने के बाद 2 साल में छोड़ दिया. डोंट यू थिंक इट इज द शॉर्टकट? बट द प्रॉब्लम इज व्हेन पीपल ट्राई टू फाइंड द शॉर्टकट इन द शॉर्टकट. दैट इज द प्रॉब्लम. व्हाई पीपल डोंट बिकम सक्सेसफुल? दे डोंट टेक इनफ इंफॉर्मेशन. सो हमें इंफॉर्मेशन लेना है. नंबर वन, टेक इंफॉर्मेशन. यू नो, आप कहां पर है? यू आर हियर. आपकी अपलाइन, आपके स्पॉन्सर, समबडी विल इंट्रोड्यूस यू टू दिस बिजनेस एंड ही विल लीड टू द सक्सेसफुल टीम ऑफ पीपल. दैट इज योर अपलाइन टीम, अपलाइन डायमंड टीम. दैट इज हाउ यू आर कनेक्टेड टू अ टीम. यू आर नॉट अलोन. देर इज अ होल बंच ऑफ पीपल, एक्साइटेड पीपल हु आर रेडी टू सपोर्ट यू. आपको सिर्फ हाथ ऊपर करने की जरूरत है, आपको सिर्फ बताने की जरूरत है कि यस आई एम रेडी. हाउ मेनी पीपल आर यू रेडी? यस, वो आपको बोलना है. ये आपकी अपलाइन. देन दिस इज एमवे. आई विल नॉट से ओनली एमवे, आई विल से एमवे नेक्स्ट. वी वेर इन डेली, यू नो, शाश्वती वॉज देयर,
पूरे कंट्री से जो लीडरशिप है, पूरे एमवे मैनेजमेंट, यू नो दे वर देयर. आई थिंक यस, चैलेंजेस आर देयर, बट आई वॉन्ट टू टेल यू वन थिंग, एमवे इज नॉट जस्ट मैनेजिंग द चैलेंजेस, दे आर नॉट ओनली डूइंग द चेंजेस. ये प्रॉब्लम है तो ये चेंज करते, ये ऐसा है तो ये चेंज करते, बट आई वॉन्ट टू टेल यू एंड आई वॉन्ट टू गिव यू दैट बिलीव दैट एमवे इज प्रिपेयरिंग फॉर द फ्यूचर. या the whole way, the entire way we build the business is going to change. Lot of good things are going to happen. Lot of good things are, our new manufacturing plant is coming up. It is nearing completion. Can you imagine? There are only 3 manufacturing facilities in the world. One is of course USA, second is China, and the third manufacturing facility of Amway Global is coming in India. You should feel proud about that. And that is nearing completion. Lot of new products, new way of doing the business. Lot of exciting things are going to happen globally. India mein sab kuch ho raha hai. Hame is cheez ki koi chinta nahi hai. Hame sochna bhi nahi hai. Hame sirf itna dekhna hai ki jo main kar raha hu wo sahi kar raha hu ki nahi. Am I doing the right things? Don't worry about the company. We have listened to Doug DeVos when we were in Toronto with all your leadership. And he has said one thing to entire India leadership, that we are in India to stay and we are not going anywhere. That's the thing. So you are with the corporation which is a rock solid corporation. You don't have to even worry about it. Do that homework. Why Amway? Founders principle. Quality products, patented products, scientists, state of the art laboratories. उसका यू नो जो रिवॉर्ड्स रिकॉग्निशन एमवे ट्रिप्स. आई कैन टेल यू वन थिंग, नो अदर प्रोफेशन एंड बिजनेस कैन कम क्लोज टू एमवे लाइफ डायमंड लाइफस्टाइल. आई कैन टेल यू. सो यू नीड टू बी रेस्ट अश्योर्ड. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज द ब्रिट वर्ल्ड वाइड एजुकेशन सिस्टम, BWW. यस, आई एम एक्साइटेड अबाउट एमवे. Products are great, distribution system is great, the rewards are great. I'm excited, but I'm more excited about the Brit Worldwide system. Because unless and until that, you know, these legions, Bill and Peggy Brit, the whole thing started with them. They thought so many years back, 40, 50 years back, that, you know, this is the kind of support our distributors are going to need, they are going to need in future. So they have set up this system. They have created a huge team of Amway core distributors worldwide. And we are really blessed to get this Brit Worldwide system platform. So hats off to Bill and Peggy Brit. Unbelievable. The kind of, you know, the functions, the CDs, the SOCDs we get and everything and whatnot. Unbelievable. So don't take it, you know, lightly. Don't underestimate the things. So you are here, Amway is here, your appliance team, we are so blessed. Our appliance, you know, my appliance diamond is Chetan and Vinita Rastogi. Yeah, you can clap for them. Right? You know, Sajid and Sarwat is of course there. Sajid and Sarwat, Chetan and Vinita Rastogi. Double diamond, Raj and Sangeeta Shah. Right? We are part of their LOS. Kulin and Mina Desai. And all the way to Kanti and Lata Gala. And Bill and Peggy Brit. That is how we are placed in this business. We feel so blessed. We feel so fortunate. We have learned so many things from our upline. So we need to understand, Amway is a strong, so strong company. They are growing. They are changing. They are changing very fast. They are getting ready for the future. Amway next. Brit Worldwide has created so many diamonds all over the world in so many countries. Your upline, they are successful. And Tirtharkan Suparna Datta, great leadership. Unbelievable. They have done a wonderful job for all of us. But if you want to become successful, Amway is successful, your uplines are successful. Brit Worldwide is successful in their objective, whatever it is. But the question is, when I am going to become successful, that's a question mark. It is there. So in our last 16, 17 years, what I have understood about this business,
We joined in 1998. We have learned it hard way. Our appliances were not here. They were in US. So we have learned a lot of things by doing, by making mistakes, because there was a strong decision. So we were doing the things. We learned it hard way. But the only thing, we have done so many mistakes, but we have not repeated them. Okay, we have learned from the mistakes. We have learned from the others. We have learned from the system. We have learned from the CDs, cassettes, books. If you are not happy with whatever money you get from Amway, whatever group you have, the leadership you have, the income you are making, the pin level you are, look into the mirror. Am I doing the 9 core steps? If somebody wants to become successful, he has to achieve the first ladder of success, that is a 6%. He has to start doing that. 9%, you have to do the same thing. To go platinum, you have to do the same thing, 9 core steps. If you want to move from platinum to emerald, emerald to diamond, we are EDCs and we are going double, I am doing 9 core steps. Same thing, you have to do it. So am I doing the 9 core steps? Am I using the products 100%? Do I have a retail customer base? Am I showing the plan enough? Log puchte kitna plan dikhao? I don't know. Unless and until you get on the stage, I don't know. That is the employee mentality. How much? Abhi mera do sick leave baki hai is saal ka, to mujhe lena chahiye. That is the employee mentality. Mujhe kitna plan dikhana hai, mujhe kitna karna padega. When you have that ownership mentality, do anything and everything, whatever it takes to be successful. Results are important. Results is the only thing which is counted, which is recognized. I know, we also have we had challenges. You also have challenges in building business. Everybody goes through the challenges. Lekin aaj aap hamari story sun rahe hain wahan baith ke. Abhi aapke paas bhi wo story hai, but the problem is sunne ke liye koi taiyar nahi. वो कब सुनने के लिए तैयार हो जाएंगे? When you pay all the price and do those 9 core steps continuously without giving any excuse. Don't challenge the system. Use it. Don't challenge the system. Use it. That's the whole point. Accountability, teachability. Very important things. Be accountable what you say, what you do. Teachable. Seekhna hai. Seekhte raho. Right? Applying communication. Very important things. So these are the 9 core steps, right? So ye important cheez hai. Dusri cheez. If you are not successful in this business, the second reason is your home team is not strong enough. Bahut sare log bolenge hum to kar rahe hain na 9 core steps. Agar aap abhi bhi lagta hai ki aap stressed out hai, aap kar rahe hain lekin result nahi aa rahe, ho sakta hai ki reason ye ho sakta hai ki aapki home team jo hai वो स्ट्रांग नहीं है. हम लोग बहुत कुछ मेहनत करके आए इस लेवल तक, बट द वन टीम विच हेल्प्ड अस फ्रॉम मूविंग फ्रॉम डायमंड टू ईडीसी इज अवर होम टीम, नथिंग एल्स. ये अंडरस्टैंडिंग दोनों की, व्हेन वी अंडरस्टैंड यस वी नीड ईच अदर, वी नीड टू वर्क टुगेदर. आजकल का जमाना ऐसा है कि जैसे दुनिया बदल रही थी, सब कुछ बदल रहा है. ईमेल के ऊपर आ गए, ईमेल के ऊपर शादी के कार्ड, सब कुछ हो रहा है. इतना फास्ट हो गया सब कुछ, राइट? सो किसी ने कहा कि जितने ज्यादा मैरिजेस होते हैं, डिवोर्स भी हो रहे. सो किसी बंदे ने कहा कि द चीफ रीजन, मुख्य चीफ रीजन फॉर डिवोर्स इज मैरिज. अगर मैरिज नहीं होगा तो डिवोर्स ही नहीं होगा ना. हेलो. सो हमें साथ में रहना है. कैकेयी की वजह से रामायण बनी, मानते हैं? महाराष्ट्र में शिवाजी, वी वर्शिप, एक स्ट्रांग मराठा किंग था. उसको बनाने में उसकी मां का सबसे बड़ा हाथ था, जीजा माता. अगर आप पता नहीं, लेकिन हमें वहां पे हिस्ट्री में होता है शिवाजी को पढ़ना. सो जीजा माता की वजह से शिवाजी बना, कैकेयी की वजह से रामायण बना. सो वन थिंग इज वेरी क्लियर, लेडीज कैन मेक इट और ब्रेक इट. ये किस तरह से हो जाए? हमें अगर सबसे बड़ी गिफ्ट है हमें इस बिजनेस में, तो नंबर वन थिंग इज अवर क्वालिटी लाइफ. क्वालिटी लाइफ, यस. सरोज के अंदर कुछ फॉल्ट्स है, मेरे अंदर कुछ फॉल्ट्स है. नोबडी इज परफेक्ट, बट वी आर वर्किंग टुवर्ड्स परफेक्शन.
परफेक्ट पीपल आर अप देयर. जब कोई परफेक्ट हो जाता है तो भगवान उसको बुला लेता है. सो आई डोंट वॉन्ट टू बी परफेक्ट. आई वॉन्ट टू रिमेन इम परफेक्ट बट क्लोज टू परफेक्शन. दैट इज वॉट वी आर वर्किंग फॉर. दैट इज वॉट वी हैव सीन इन आवर अपलाइन यू नो कपल्स. Chetan and Vinita, Raj and Sangita, Kulin and Meena, Kanti and Lata. That is how we have seen. That's the most important thing. We have learned so many things. So I would like to bring upon, you know, Saroj here. So how did she, you know, couple this? She has changed herself, right? That's the most important thing. So then I'll come back. So please help me welcome Saroj. Namaste. हमने तो बहुत सारी बातें की हम इस बिज़नेस में कैसे आए, लेकिन हम बात करेंगे अभी कि हमने इस बिज़नेस में किस तरह से काम किया. यहाँ पर हमें काम करने के लिए, जैसे मैंने बोला था, बहुत बड़ी टीम बिल्ड करनी पड़ती है. लेकिन ये टीम बिल्ड करने से पहले हमें, जैसे इन्होंने अभी बात किया, कि हमें होम टीम स्ट्रांग रखनी बहुत ज़रूरी है. क्योंकि होम टीम का मतलब तो पहले हस्बैंड वाइफ. अगर ये दोनों की टीम स्ट्रांग हो जाती है तो ऑटोमेटिक पूरी टीम हम बहुत ही बढ़िया और स्ट्रांग बना सकते हैं. तो इसलिए पहले होम टीम में हम हस्बैंड वाइफ स्ट्रांग होने चाहिए, क्योंकि इस बिज़नेस में हर एक का अपना अपना रोल है. मेरा अपना एक अलग रोल है, इनका अपना अलग रोल है, लेकिन हस्बैंड वाइफ दोनों साथ रहेंगे, दोनों का सेम थॉट प्रोसेस रहेगा, तो इस बिज़नेस को बिल्ड करने के लिए बहुत ईजी हो जाता है. उसके बाद बहुत सारी जॉइंट फैमिलीज शायद होगी. अभी तो जॉइंट फैमिलीज होती नहीं है, लेकिन इन लॉज साथ में रहेंगे तो उनके साथ हमारी एकदम स्ट्रांग हमारी होम टीम होनी चाहिए. हमारे बच्चों के साथ हमारी फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप, कम्युनिकेशन, ये सब अच्छा होना चाहिए. सो ऑल पुट टुगेदर हमें होम टीम जो हमारी है वो अगर हम स्ट्रांग रखेंगे तो बहुत कुछ हम लाइफ में कर सकते हैं. एज ए लेडी सबसे पहले इस बिजनेस में मुझे घर का जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सारा चार्ज मुझे लेना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती है घर में जो लेडीज़ को करनी पड़ती है. लेकिन हम लोग देखते हैं घर में कि हस्बैंड वाइफ है, सो लेडीज़ थोड़ा बहुत काम करती है, जेंट्स बहुत सारी चीज़ें करने के लिए लेडीज़ चाहती है कि मेरे हस्बैंड ने भी ये करना चाहिए. लेकिन जब इस बिज़नेस में हम आए, और वैसे भी पहले से मुझे आदत हो चुकी है कि घर का सारा जो भी काम है, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैं लेती हूँ. इनको कुछ पता नहीं होता है कि घर की कौन सी चीज़ ख़त्म हो गई और कब लाना है, कहाँ से लाना है, गैस की टंकी कब ख़त्म होगी, कैसे वो बुक करना है, कुछ उनको पता नहीं है. पहले से भी नहीं, और इस बिज़नेस में आने के बाद तो मैंने उनको बिल्कुल कुछ बताना भी छोड़ दिया था, क्योंकि ये सारा चार्ज अगर मैं लूँगी और मैं कर सकती हूँ तो वो ज़्यादा फ्री हो जाएंगे इस बिज़नेस में काम करने के लिए, इस बिज़नेस को बिल्ड करने के लिए. सो सारा चार्ज मैंने लिया था. बच्चों को छोड़ना, बच्चों को लेके आना, ये सारी चीज़ें मैंने खुद की थी, कभी उनको कुछ नहीं बताया. सो सारा जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मैंने लिया था. घर का एटमोसफेयर अच्छा रखना, खुश रखना लेडी का काम होता है. सो वो मैंने किया. मैं जैसे इस बिज़नेस में आई, मैं मीटिंग में आना शुरू किया था, मैंने कुछ सीडीज सुनना शुरू किया. सो मुझे ये सारी चीज़ें धीरे धीरे पता चल गई कि इस बिज़नेस में अगर हमें आगे जाना है, बहुत सक्सेसफुल बनना है, तो ये सारी चीज़ें मुझे करनी पड़ेगी. सो घर का जो भी एटमॉस्फेयर है वो खुश कैसे रखना, वो मैंने शुरू किया. मैंने बहुत सारी चीज़ें होती है घर में, इन लॉ साथ में होते हैं, सो कुछ ना कुछ होता है घर में. बच्चे स्कूल से आए, बच्चों ने ये नहीं किया, वो किया, ऐसे हुआ, वो हुआ, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती घर में. लेकिन वो कभी भी ऑफिस से आए, मैंने उनको कभी कुछ नहीं बताया. लेकिन पहले, इस बिज़नेस के पहले, थोड़ा बहुत मेरा होता था, जो भी चीज़ हुई मैं इनको बताती थी, तो वो डिस्टर्ब हो जाते, माइंड डिस्टर्ब होता है. लेकिन जैसे मैं इस बिज़नेस में आई, मैंने वो सब छोड़ दिया. मैं उनको कुछ नहीं बताती थी, जो भी करना है मुझे करना है, थोड़े दिन के लिए, टेम्पररी है, थोड़े दिन के लिए करना है, लेकिन वो सब कुछ करना है. तो इस तरह से बहुत बार होता है, मैं देखती हूँ हम लोग बिजनेस बिल्ड कर रहे होते हैं. सो ऐसे कुछ जॉइंट फैमिलीज होती है या इन लॉज साथ में होते हैं, तो लेडीज़ को बाहर निकलना बहुत मुश्किल होता है. तो इस टाइम पे जब हम देखते हैं कि हमारे इन लॉज को जो चाहिए, उनका अगर हम ख्याल रखेंगे, उनको जो चाहिए वो दे देंगे, या हमारी रिलेशनशिप अच्छी होगी, तो ये दिक्कत नहीं आती.
तो इस तरह से हमारी होम मीटिंग होम टीम स्ट्रांग हो गई और फिर हम इस बिजनेस में काम करना शुरू किया। फिर मैंने देखा इस बिजनेस में अगर हमें आगे जाना है तो मुझे लेडीज रोल क्या है वो समझना पड़ेगा। सो मैंने देखा कि मेरा रोल क्या है, मुझे क्या करना पड़ेगा। सो सबसे पहले मैंने देखा इस बिजनेस में एज ए लेडी जो भी प्रोडक्ट आते हैं वो 100% मुझे यूज करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वॉल्यूम क्रिएट करना है तो सबसे पहले मुझे अपने प्रोडक्ट खुद यूज करने पड़ेंगे। बहुत बार ऐसे होता है कि लोग दो दो साल से इस बिजनेस में होते हैं लेकिन अपने प्रोडक्ट यूज नहीं करते। मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं कि घर में दो दो चीजें होती है, एमवे के भी प्रोडक्ट होते हैं, बाहर के भी प्रोडक्ट होते हैं। सो मैंने उनको पूछा कि ये दो दो प्रोडक्ट आपने घर में क्यों रखा, तो बोलते हैं एसिड भी है और दूसरा एक पाउडर भी है घर में। सो उन्होंने मुझे जवाब दिया कि अच्छे कपड़ों के लिए एसेट, हर रोज के कपड़ों के लिए एक्सप्रैंड। तो जब तक एसेट चलेगा ये बिजनेस में हम आगे नहीं जा सकते। तो इसीलिए एक डिसीजन तो एज ए लेडी मुझे लेना पड़ेगा कि 100% मीन्स 100% प्रोडक्ट यूज, मेरे घर में निगेटिव ब्रांड नहीं आएगा, ये मेरा डिसीजन है। और अगर अभी भी प्रोडक्ट महंगे लग रहे हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक अगर वही चल रहा है कि महंगे हैं, मैं प्रोडक्ट कैसे यूज करूं, पैसा आने दो बाद में मैं यूज करूंगी, अगर ऐसे माइंड में चल रहा है तो हमें प्रोडक्ट ट्रेनिंग की बहुत जरूरत है। एक बार आप प्रोडक्ट ट्रेनिंग ले लो, कॉस्ट पर यूज पता कर लो, डेमो देखो, फिर पता चलेगा ये प्रोडक्ट्स बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव है। मार्केट्स में से जो प्रोडक्ट आते हैं उसमें ना क्वालिटी होती है फिर भी हम बहुत ज्यादा पैसे देते हैं, लेकिन इस प्रोडक्ट में क्वालिटी अच्छी है और पैसा भी बहुत ही कम लगता है। लेकिन जब तक तो वो पता नहीं चलता हमारा वो बैकग्राउंड वही चलता रहता है कि कॉस्टली प्रोडक्ट है। इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत है। एक बार आपने प्रोडक्ट यूज़ करना शुरू किया, कुछ दिनों के बाद अगर दूसरा प्रोडक्ट आप हाथ में लेंगे तो यूज़ नहीं कर पाओगे, ये मेरा एक्सपीरियंस है। सो इसलिए 100% प्रोडक्ट यूज़ ये फर्स्ट स्टेप है हमारा। दूसरी चीज़ है कि हमारे जो भी प्रोडक्ट होते हैं वही हम गिफ्ट करते हैं। जो मैं कर रही हूँ वही आपको मैं बताऊंगी। अगर वॉल्यूम क्रिएट करना है तो कैसे करेंगे, फर्स्ट तो है हमारे फर्स्ट पर्सनल यूज, दूसरा है कभी हम गिफ्ट देते हैं तो अपने ही प्रोडक्ट गिफ्ट देते हैं और कुछ नहीं। क्योंकि हम किसी फंक्शंस में जाते हैं, सोशल फंक्शन होता है, मैरिज एनिवर्सरी होती है, किसी का मैरिज होता है, बर्थडेज होते हैं, जब भी कभी गिफ्ट करना है हम अपने प्रोडक्ट गिफ्ट करते हैं। अपना एक बजट होता है जो भी कि किस फैमिली के लिए कितने बजट का हमें प्रोडक्ट गिफ्ट करना है, उस बजट में हम अपने प्रोडक्ट की रेंज ढूंढ के एक पैकेट बनाते हैं, गिफ्ट रैपिंग करके उनको दे देते हैं। तो इसी तरह से हमारे प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद हमें ये बिल्कुल पता होता है कि अगर ये प्रोडक्ट हम उनको दे देंगे जो फ्री में आता है वो यूज़ करते हैं। और अब तो सारे लोगों को पता चल चुका है कि एमवे प्रोडक्ट बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छे हैं, अच्छे क्वालिटी के हैं, लेकिन उनके माइंड में जो प्राइस फैक्टर होता है इसलिए वो यूज़ नहीं करते, लेकिन अगर कोई फ्री में देते हैं तो ज़रूर यूज़ करते हैं। सो मैं हमेशा जो भी गिफ्ट देना है अपना ही प्रोडक्ट गिफ्ट देती हूँ। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग होते हैं कि एमवे बोला तो पता नहीं उनको क्या होता है, एकदम जैसे वो माइंड एकदम क्लोज होता है उनको, उनको सुनना भी नहीं अच्छा लगता। सो मेरी फ्रेंड एक थी ऐसे, सो उसको हमेशा लगता था कि ये एमवे ही करती रहती है, लेकिन बहुत अच्छी फ्रेंड थी वो। जब भी कभी मुझे बुलाती थी किसी फंक्शन में किसी में, तो मैं हमेशा उसको एमवे प्रोडक्ट गिफ्ट करती थी। तो वो मुझे बोले कि आप सिर्फ एमवे प्रोडक्ट ही गिफ्ट क्यों करती हो। सो मैंने बोला कि देखो एमवे मीन्स सरोज, सरोज मीन्स एमवे, अगर सरोज को बुलाओगी तो एमवे प्रोडक्ट ही आएगा, यूज़ करना नहीं करना ये तेरी मर्जी, तू लेके यूज़ कर या फेंक दे, लेकिन मैं तो दूंगी एमवे प्रोडक्ट और कुछ नहीं। सो फिर उसको पता चल गया कि ये आएगी तो यही वही आएगा, फिर उसने यूज़ करना शुरू किया, उसको बहुत अच्छा लगा, फिर से मांगने लगी। सो मैंने उसको बार बार टीज किया कि अरे एमवे का है, एमवे का है, एमवे का। बाद में वो बोली सॉरी मैम, एमवे के ही प्रोडक्ट अभी मैं यूज़ करूँगी, अभी वो मेरे ग्रुप में डिस्ट्रीब्यूटर है, लेकिन अगर मैं एमवे प्रोडक्ट नहीं देती तो शायद वो अभी भी वैसे रहती। लेकिन मैं उसको हमेशा एमवे प्रोडक्ट गिफ्ट देती रही और उसको बहुत प्यार से समझाया कि यूज़ करना नहीं करना ये तेरी मर्जी, यूज़ करना है कर या फेंक दे या किसी और को दे, लेकिन मैं तो दूंगी वही। सो उसको पता चल गया। सो इसी तरह से हम प्रोडक्ट गिफ्ट करके भी अपना वॉल्यूम क्रिएट कर सकते हैं।
तीसरा है हम अपने घर में एज ए लेडी हमारा घर में एक मैजिक कॉर्नर होना चाहिए अपने प्रोडक्ट का, जब भी कभी लोग आते हैं तो वो देखे, फिर थोड़ा सा हम बोलने के लिए हमें टॉपिक निकालने के लिए इजी हो जाता है या कुछ चांस मिलता है, अदरवाइज हम वो टॉपिक कैसे निकाल सकते हैं। तो इसलिए हमारे घर में मैजिक कॉर्नर होना चाहिए। अभी भी अगर आप एम्बे डिस्ट्रीब्यूटर हो और अगर आपको कुछ शर्म आ रही है या ऐसे डर लग रहा है कि मैं एम्वे में हूँ, बताऊँ या नहीं बताऊँ, मैं एम्वे कर रही हूँ, बताऊँ या ना बताऊँ, ऐसे अगर डर है तो हम आगे नहीं जा सकते। वो डर तो पूरा हमारे माइंड में से निकालना पड़ेगा हमें, और हम एम्वे में आगे जाना चाहते हैं, सबको पता होना चाहिए, डरना नहीं या शर्म भी नहीं आनी चाहिए। सो मैजिक कॉर्नर हमारे घर में होना चाहिए ताकि लोग आके देखें, क्योंकि हमारे घर में भी होता है। हमारे घर में एक हमने काफ़ी बड़ा घर अभी हमने बनाया है, सो एक हमारा कॉर्नर है जहाँ पे हमने सारे प्रोडक्ट डिस्प्ले किए, एक साइड में सारे हमारे ब्रीड के जो सीडीज कैसेट बुक्स होते हैं वो हमने डिस्प्ले किया हुआ है। और एक ऐसा एक हमने जानबूझ के वो बनाया, क्योंकि घर ही हमने ऐसे बनाया इतना डायमंड शिप के बाद, तो ये सारी चीज़ें अभी हमें पता चल चुकी है। लेकिन जब हम बिजनेस में आए तो घर छोटा था, तो हमने अपने टीवी के ऊपर वो मैजिक कॉर्नर बनाया था। लेकिन जैसे जैसे हमारे ड्रीम था माइंड में कि जैसे हमारा नया घर बनेगा हम उसके लिए एक जगह बनाएंगे, सो वो उस तरह से इतना बढ़िया हमने मैजिक कॉर्नर बनाया। और एक जगह ऐसे बनाई हमने कि जिस भी ट्रिप में हम जाते हैं, सो ट्रिप जब हम जाते हैं वहाँ पे हमें कुछ गिफ्ट्स मिलते हैं, तो वो सारे गिफ्ट्स मैंने इतने बढ़िया से सजा के रखे हैं, और सिल्वर से लेके आज ईडीसी तक के सारे पिन हमने वहाँ पे ऐसे डिस्प्ले करके रखे हैं। सो इतना बढ़िया लगता है वो। हमारे इंटरव्यू अगर आपने देखा होगा तो उसमें है सब वो, हमने जो हमारा डिस्प्ले किया हुआ है। सो लोग जैसे आते हैं, नए लोग हो कौन से भी लोग हो, जैसे घर में आते हैं तो बाकी इधर उधर की बातें नहीं होती, वो सब देखने के बाद एमवे की ही बात शुरू हो जाती है। तो हमें तो वही चाहिए कि वही बात हो जाए, या फिर लोगों को कैसे टॉपिक निकाल सकते हैं, हम एमवे में कैसे ला सकते हैं। तो इसी तरह से वो अगर आपके घर में डेमो किट होगा और सॉरी आपके घर में एक कॉर्नर होगा जो मैजिक कॉर्नर बोलते हैं हम, तो हम लोगों के साथ बात करने के लिए इजी हो जाता है। सो उस तरह से हमें वॉल्यूम के ऊपर ध्यान रखना पड़ेगा। जो हमारे ग्रुप में लेडीज आती हैं उनको साथ लेके हमें प्रोडक्ट ट्रेनिंग के लिए जाना पड़ेगा, उनको हमें डेमो दिखाना पड़ेगा, और मेक श्योर कि सारे लोग आपके ग्रुप में जो भी आ रहे हैं वो सारे 100% प्रोडक्ट यूज करें, क्योंकि जो भी ग्रुप हमारे आ रहे हैं बन रहे हैं नए नए, जैसे हम हैं वैसे वो बनने चाहिए। सो हम उनको लेके जाते हैं प्रोडक्ट ट्रेनिंग के लिए, हम उनके घर जाते हैं, हम उनको डेमो दिखाते हैं, हर बार बार उनके घर जाते अलग अलग डेमो दिखाते हैं ताकि वो यही प्रोडक्ट यूज़ करें, और धीरे धीरे हम उनको सिखाते हैं कि मार्केट से प्रोडक्ट से ये प्रोडक्ट कितने अच्छे हैं और कितने कॉस्ट इफेक्टिव है और कितना हम लोग इसको अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं, उनको कॉस्ट पर यूज़ हम सिखाते हैं। और इस तरह से हम उनके घर जाते हैं तो हम जाके उनको प्रोडक्ट के हर जगह दिखाते हैं कि कौन से जगह पर कौन सा प्रोडक्ट होना चाहिए, और वो सारा डाइल्यूट वाइल्यूट करके हम उनको देते हैं, न्यूट्रलाइट हमने क्या खाना चाहिए वो हम उनको बताते हैं। तो इसी तरह से डाउनलाइन को इनक्रेज करना पड़ेगा प्रोडक्ट यूज़ के लिए, वो प्रोडक्ट गिफ्ट करने के लिए और प्रोडक्ट डेमो सीखने के लिए और उनको सिखाने के लिए, उनके ग्रुप को सिखाने के लिए। तो इसी तरह से हमें अपने डेमो किट बनाने पड़ेंगे, क्योंकि जब तक हम अपलाइन का डेमो किट यूज़ कर रहे हैं, अपलाइन का बिजनेस हो रहा है, अब तक हमारी ओनरशिप नहीं बन रही है। जैसे ही आपका मैजिक कॉर्नर बनेगा, जैसे ही आप प्रोडक्ट 100% यूज़ करना शुरू करोगे, आपका खुद का एक डेमो किट बनेगा, तब आप बिजनेस के ओनर बन सकते हैं। तब तक तो हम ओनर नहीं, गेस्ट ही है, लाइक अ गेस्ट हम इस बिजनेस में काम कर रहे हैं, और इसीलिए बिजनेस आगे नहीं जाता। तो हमारा अपना डेमो किट होना चाहिए। अगर आप नए नए बिजनेस में हैं तो आप एक ही किट बनाओ, हम लोग करते वही मैं बता रही हूँ, अदरवाइज आप आपकी अपलाइन के साथ बैठो और उनके साथ बातचीत करके आप डिसाइड करो। लेकिन हम अगर नए नए कोई बिजनेस में आते हैं तो उनके लिए हम एक 10 प्रोडक्ट का डेमो किट बना के देते हैं, जिसमें 10 प्रोडक्ट होते हैं ऑल कैटेगरी मिला के, और वो किट हम लेके जाते हैं लोगों, जो लोग साइन अप हो जाते हैं हमारे ग्रुप में आ जाते हैं, उनके घर जाके वो 10 डेमो उनको करा के दिखाते हैं, कॉस्ट पर यूज़ बताते हैं, ताकि उसमें से कौन से ना कौन से प्रोडक्ट वो
ऑर्डर करना चाहेंगे और जैसे वो ऑर्डर करते हैं उनका कुछ ना कुछ एक्टिवेशन हो जाता है। तो इसी तरह से वो एक किट बनता है हमारे यहाँ। उसके बाद जैसे जैसे वो पुराने हो जाते हैं, एक साल छः महीने के बाद फिर हम अलग अलग किट बनाते हैं। होम केयर पर्सनल केयर का एक अलग किट होता है, न्यूट्रिशन का एक अलग किट होता है, ब्यूटी का एक अलग किट होता है। तो इसी तरह से हमारे डेमो किट बन जाते हैं। उसके बाद एज ए लेडी मुझे रोल मॉडल बनना पड़ेगा अपने प्रोडक्ट का। अगर मैं इतने सारे प्रोडक्ट है, कुछ लोगों को बहुत लेडीज़ को कंफ्यूजन होता है या कंफ्यूज होती है लेडीज़ की, कौन से प्रोडक्ट यूज़ करूँ, सारे प्रोडक्ट यूज़ करना है क्या? शुरू शुरू में शायद सारे प्रोडक्ट यूज़ ना करना पड़े, लेकिन थोड़ा बहुत जो ज़रूरी है उतना प्रोडक्ट तो हमें यूज़ करना पड़ेगा। लेकिन जैसे जैसे आप इसमें कोर बन जाते हो तो सारे प्रोडक्ट आपको यूज़ करने पड़ेंगे। सो न्यूट्रिशन में लोग बोलते हैं कि सब इतने सारे टैबलेट्स हैं मुझे सब खाना है क्या? नहीं, पर एटलीस्ट जो बेसिक प्रोडक्ट है प्रोटीन डेली एंड ओमेगा, ये तीन प्रोडक्ट तो हमें खाना ही चाहिए ताकि हम अपने आप को हेल्दी रख सके। घर में क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए वो हमें ध्यान रखना पड़ेगा, एक्सरसाइज का हमें ध्यान रखना पड़ेगा। अगर हम ही ठीक ठाक नहीं है, हम ही खुद हेल्दी नहीं है, तो हम लोगों को क्या बोल सकते, कैसे बता सकते हैं? मैं ही बार बार बीमार हूँ और बार बार मेरी डाउनलाइन को पता चल रहा है कि मैं बीमार हूँ, तो वो बोलेगी पहले आप खाओ फिर मुझे बताओ। सो इसीलिए मुझे हेल्थ एंड ब्यूटी उसका रोल मॉडल बनना पड़ेगा खुद, जैसे मैं खुद रोल मॉडल बनना चाहती हूँ कि लोग मुझे ये ना बोले कि आप इतनी बीमार हो। आर्टिस्ट्री उसमें एटलीस्ट CTM क्लींजर टोनर मॉइस्चराइजर इतना तो यूज़ करना ही चाहिए हमने, चाहे वो आर्टिस्ट्री का हो चाहे एटीट्यूड का हो, लेकिन वो प्रोडक्ट तो हमें बेसिक प्रोडक्ट हमें यूज़ करना चाहिए। और उसके बाद धीरे धीरे बाकी प्रोडक्ट आप यूज़ कर सकते हैं आर्टिस्ट्री में। न्यूट्रिशन में तो जो एसेंशियल है वो थोड़ा बहुत हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमें खुद रोल मॉडल बनना पड़ेगा ताकि लोग हमें ये ना बोले कि आप ये आप खुद को ये प्रॉब्लम है और हम आप हमें बता रहे हो। तो इसी तरह से हमें खुद रोल मॉडल बनना पड़ेगा। तो ये हमारा कुछ लेडीज रोल है, एज ए लेडी मुझे इस बिजनेस में काम करना पड़ेगा। देन रिलेशनशिप के बिना ये बिजनेस हो ही नहीं सकता, क्योंकि हमें इतनी बड़ी टीम बनानी है। हम इतनी बड़ी टीम बना भी सकते हैं, लेकिन उसको एक साथ रखने के लिए हमें लोगों के साथ बहुत प्यार से पेश कर आना पड़ेगा, रहना पड़ेगा, क्योंकि रिलेशनशिप बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती इस बिजनेस में, और वो लेडी बहुत अच्छी तरह से कर सकती है, क्योंकि लेडीज़ फ्रेंडशिप रिलेशनशिप में बहुत अच्छी होती है, फ्रेंडशिप बहुत अच्छी कर सकती है। अभी जब कभी दो जेंट्स एक साथ आते हैं क्या बातें होती है, पॉलिटिक्स या क्रिकेट स्पोर्ट्स वगैरह उसके बारे में बातें होती है, लेकिन दो लेडीज़ अगर एक साथ आती हैं सो पूरे खानदान का पता चल जाता है। सो जब भी कभी ये ऑफिस में जाते थे उनके कलीग 17-18 साल से वो एक साथ काम करते थे, लेकिन उनको ये पता नहीं होता था कि उसको कितने बच्चे हैं। लेकिन जब हम दोनों साथ आते हैं, फ्रेंडशिप लेडी अगर एक साथ आती है तो पूरा पता हो जाता है। सबसे पहले वही तो क्वेश्चन हम पूछते हैं। सो मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती हूँ कि जब भी हम कभी किसी फैमिली में जाते हैं तो मैं पूरा आधा घंटा भी नहीं लगता है मुझे, 15-20 मिनट में पूरा खानदान का पता मैं कर चुकी होती हूँ उस फैमिली का। और जैसे हम गाड़ी में बैठते हैं मैं उनको सब बता देती हूँ कि उनका मायका यहाँ का है, भाई उधर है, बहन इधर है, उधर ससुराल है, ये उधर, ननंद इधर, उसके घुटनों में दर्द है तो ग्लूकोसामाइन के लिए मुझे जाना पड़ेगा, उनके मायके में खेती है एप्सलेटी के लिए जाना पड़ेगा, उधर ऐसा प्रॉब्लम है, उधर यह है, यहाँ मुझे जाना पड़ेगा। यहाँ पर पहले फिक्स हो जाता है मेरा अपॉइंटमेंट, और उसके बाद मैं घर जाती हूँ। जो भी मैं उनके साथ बातें करके आई, जो भी मैं उनको उनके जो रिलेशन के बारे में सोच के आई हूँ, फिर मैं पेपर पर लिख लेती हूँ कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम है, कौन से सिटी में कहाँ पर ये कौन से कहाँ रहते हैं, और वहाँ पे मुझे अपॉइंटमेंट बुक करना है। फिर मैं 3-4 दिन के बाद उनके साथ फ़ोन करके अपॉइंटमेंट बुक करना शुरू करती हूँ। सीधा उनके साथ नहीं, लेकिन जिस फैमिली में हम गए थे उस लेडी के साथ मैं बात करती हूँ कि अरे आपकी ननंद उधर है, वो डॉक्टर है, तो उनको हमें न्यूट्रिशन बताने के लिए जाना है, सो आप ऐसे करो उनको फ़ोन करो या मैं आती हूँ, हम मिलके फ़ोन करते हैं। और इसी तरह से फिर मैं खुद अपॉइंटमेंट बुक करना शुरू कर देती हूँ। तो इस तरह से ये रिलेशनशिप बहुत अच्छी होनी चाहिए हमारी ग्रुप में, अपलाइन के साथ,
डाउन लाइन के साथ, ब्रदर लाइन के साथ, हमारे घर में इन लॉज के साथ, हर एक के साथ हमारी रिलेशनशिप बहुत अच्छी होनी चाहिए. एंड देन कम्युनिकेशन भी बहुत अच्छी तरह से होना चाहिए, क्योंकि कम्युनिकेशन के बिना हम कुछ कर ही नहीं सकते. यहाँ पर कम्युनिकेशन हर एक के साथ, अगेन फर्स्ट हस्बैंड वाइफ, जब भी कभी हम लोग सुबह उठ के चाय पीने के लिए बैठते हैं, तभी हमारा कम्युनिकेशन पूरा हो जाता है कि मेरा अपना क्या दिन में काम है, कहाँ कहाँ पर मेरे मीटिंग्स है, कहाँ पर मेरे डेमोज है, कहाँ पर मैं जाने वाली हूँ, किस फैमिली में जाने वाली हूँ, ये मैं सब उनको बताती हूँ. और वो भी मुझे बताता है कि शाम को हम जब साथ में निकलते हैं तो हम साथ में जाते हैं, तो वो मुझे पता होता है कि हमें साथ में जाना है. तो इसी तरह से हम कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रांग रखते हैं. अपनी डाउन लाइन के साथ भी कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि कम्युनिकेशन होगा तभी काम होता है, अदरवाइज नहीं होता है. बहुत बार मैंने ये देखा है कि लोग प्रोडक्ट के बारे में बताते हैं लेकिन वो कम्युनिकेट नहीं कर पाते, क्योंकि मैंने तो बताया लेकिन सामने वाले ने क्या लिया वो मुझे पता नहीं चल जाता. तो वो भी मुझे पता होना चाहिए कि मैंने जो बताया क्या सामने वाला समझ चुका है. सो एक इंसिडेंस हमारे ग्रुप में हुआ था डिश ड्रॉप के बारे में. सो डिश ड्रॉप उनको दिया, डेमो हुआ, और उन्होंने बताया कि आपको बर्तन धोना पसंद है या घिसना पसंद है. सो उन्होंने ऑब्वियसली बोला धोना पसंद है. तो बोली बहुत बढ़िया, हमारे पास डिश ड्रॉप है, ऐसे ऐसे किया तो हम इससे बर्तन धो सकते हैं. सो बाद में हम जब उनके साथ काम कर रहे थे तो हमने देखा कि वो डिश ड्रॉप उनका ख़त्म ही नहीं हो रहा है. कितने अभी 8 महीने हो गए, 1 साल हो गया, फिर भी वो चल रहा है. हम घर गए तो वहाँ पे दूसरा भी एक ब्रांड का वो साबुन था. तो मैंने पूछा ये किस लिए, तो बोलती हाँ उन्होंने बताया कि डिश ड्रॉप से बर्तन धोना है. तो बोलती मैं वो बाहर से घिसती हूँ और डिश ड्रॉप से धोती हूँ. सो कम्युनिकेशन गैप. सो उनको ये पता होना चाहिए कि अगर डिश ड्रॉप आपके घर में है तो एक्स ब्रांड अभी ज़रूरत नहीं है, वो नहीं आना चाहिए. सो कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रांग होना चाहिए. कम्युनिकेशन जो हम कर रहे हैं, सो हम जो बता रहे हैं सामने वाला ने बराबर लिया है कि नहीं लिया, वो भी हमें पता होना चाहिए. तो इस तरह से कम्युनिकेशन हस्बैंड वाइफ, अपलाइन डाउन लाइन, अपने बच्चों के साथ, अपनी इन लॉज के साथ, पेरेंट्स के साथ कम्युनिकेशन अगर स्ट्रांग होगा तो हम इस बिजनेस में बहुत आगे जा सकते हैं और बिना किसी चैलेंज के और आगे कर सकते हैं. तो इसी तरह से कम्युनिकेशन स्ट्रांग होना चाहिए. और उसके बाद ड्रीम, हमारे ड्रीम स्ट्रांग होने चाहिए. अगर ड्रीम हमारा स्ट्रांग होगा, और लेडीज़ बहुत ड्रीमर होती है, सो अगर हमारा ड्रीम स्ट्रांग होगा तभी हम आगे जा सकते हैं, अदरवाइज हम आगे नहीं जा सकते. तो इसीलिए सबसे पहले तो हस्बैंड वाइफ दोनों बैठ के अपने अपने ड्रीम लिखो कि मुझे क्या चाहिए, इनको क्या चाहिए. फिर हमारे अगर बच्चे हैं तो बच्चों के ड्रीम होने चाहिए, क्योंकि मैंने जैसे बोला कि हम घर से बाहर निकलते हैं, सो बच्चों को भी ये पता होना चाहिए कि हम क्यों बाहर जा रहे हैं, ताकि बच्चे हमें फ्री छोड़े, फ्री करें. इसलिए वो ड्रीम में बहुत ताकत है. हमारे इन लॉज हमेशा लगता है कि बहू क्यों बाहर जाए. हमारे घर में भी होता था, वो हमेशा मेरी मदर इन लॉ हमेशा इनको बोलती थी कि आप अकेले जाओ, जा जाना है जाओ, क्योंकि लेट होता है घर आके. सो इसको लेके इतना लेट क्यों करता है, लेट क्यों आता है. लेकिन जब हमें ये पता चला कि ड्रीम में बहुत ताकत है, तो हमने क्या किया, हमारे इन लॉज को भी बोला अपने अपने ड्रीम लिखो. हर एक ने 5-5 ड्रीम लिखे, हर एक ने. और फिर 5-5 ड्रीम लिखने के बाद हमने क्या किया, हर एक के 2-2 ड्रीम निकाले और उसका एक बड़ा एक प्रिंट आउट बनाया और हमारे घर में हर जगह पे चिपका दिया. हमारे इन लॉज के रूम में चिपका दिया, बच्चों के रूम में, हमारे रूम में, सब जगह. फिर जब भी कभी मैं बाहर निकलती थी तो उनको ये पता होता था, मेरी मदर इन लॉ को, कि ये मेरा ड्रीम पूरा करना है इसलिए बाहर जा रही है. सो मुझे टोकना उन्होंने बंद कर दिया, क्योंकि वो पता चल चुका था कि ये किस लिए बाहर जा रही है. हमारे बच्चों को भी पता चल चुका है कि वो किस लिए बाहर जा रही है. तो इस तरह से हमने उनको भी ड्रीम में इन्वॉल्व किया था और उनके साथ रिलेशनशिप हमारी बहुत अच्छी थी. क्योंकि हमेशा आप देखो, हमेशा झगड़ा घर में होता है सास और बहू का. यहाँ भी होता होगा, हमारे यहाँ भी होता है. सो वहाँ हमेशा चैलेंज होता है. सो रिलेशनशिप के ऊपर मैं एक आपको स्टोरी बताती हूँ कि हमेशा बहू और इसका सास का झगड़ा होता था.
एक फैमिली में, तो वो बहू को लगता है कि ये सास कभी मर जाए मेरी, ताकि मैं खुशी खुशी अपना लाइफ जिता सकती हूँ, फ्रीडम मुझे मिलेगा, मैं जो चाहे वो करूँगी। सो वो एक बाबा होते हैं, यहाँ पे भी होते होंगे, सो वो उनके पास गई और बोली कि देखो साधु बाबा जी, मुझे ऐसे कुछ मंत्र दे दो या ऐसे कुछ कुछ तो दे दो, ताइत दे दो, कुछ दे दो, ताकि मेरी सासू माँ जल्दी मरे और मैं फ्री हो जाऊँ और मुझे जो चाहिए मैं कर दूंगी। सो बाबा समझ चुके, वो बोलते ठीक है, बहुत ही आसान सॉल्यूशन है, मैं आपको जैसे अगरबत्ती का वगैरह होता है ना भस्म जैसे पाउडर, वो पाउडर देता है और बोलता है कि हर रोज मॉर्निंग में उसको दूध में एक थोड़ा सा पाउडर, उस अलग अलग पुड़िया बना के देता है, सो थोड़ा सा पाउडर दूध में मिक्स करो, उसको पिलाया करो। तो ऐसे 3 महीना आपको करना पड़ेगा और 3 महीने के बाद वो खत्म हो जाएगी। लेकिन कंडीशन ये है कि उस 3 महीने के दौरान जब आप उसको ये एक एक पूड़ी देगी भस्म की, उस टाइम आपको आपकी मदर इन लॉ के साथ बहुत प्यार से पेश आना पड़ेगा, उसको जो चाहिए दे देना है, उसकी ख्याल रखना है, सब कुछ करना है, तभी ये 3 महीने के बाद रिजल्ट आएगा। सो बोलते कोई प्रॉब्लम नहीं, 3 महीने की तो बात है, मैं कर दूंगी, लेकिन वो 3 महीने के बाद तो जरूर मर जाएगी। बाबा बोलता है हाँ जरूर मर जाएगी। सो वो एकदम खुशी खुशी तैयार, हर रोज बहुत प्यार से वो दूध का प्याला लेके जाती थी, उसको पिलाती थी, उसका बहुत ख्याल रखती थी, प्यार करती थी, सब कुछ करने शुरू किया। सो 1.5 महीने के बाद वो भागे भागे बाबा के पास जाती है, बोलती है बाबा मुझे माफ़ करना, मेरी सासू माँ तो बहुत अच्छी है, मुझे नहीं उसको मरवाना, अब क्या करूँ, मैं 1.5 महीना हुआ उसको वो भस्म दे रही हूँ, कुछ तो करो। तो बोलता है अरे भक्त टेंशन मत लो, उस भस्म में कुछ नहीं था, सिर्फ इतना ही था कि जैसे तू उसके साथ पेश आई वैसे वो आपके साथ पेश आ रही है, इतना ही मेरा कंडीशन था। सो अभी अगर तेरी सासू माँ तुझे अच्छी लग रही है तो कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं हो रहा है। तो इसी तरह से ये रिलेशनशिप का होता है कि अगर हम जिस तरह से लोगों के साथ पेश आते हैं वैसे लोग हमारे साथ पेश आते हैं। सो हमारे हाथ में है कि हम लोगों के साथ कैसे डील करें। इसी तरह से ये रिलेशनशिप बहुत अच्छा काम कर जाती है बिजनेस में, अपने घर में और इस बिजनेस के लिए। तो इस तरह से इन लॉज के साथ हमें अपने ड्रीम, जब उनको पता चला कि इस ड्रीम के लिए हम जा रहे हैं, जब हमारे बच्चे छोटे थे स्कूल से आते थे और हम लोग बाहर जाते थे तो हमारे बच्चों को भी लगता था कि मम्मी पापा बाहर जा रहे हैं। सो बहुत बार जब उनको ये पता चला कि उनके ड्रीम पूरे होने वाले हैं और इसलिए मम्मी बाहर जा रही है, इसलिए मम्मी को लेट हो रहा है, तो हमारे बच्चे भी बहुत खुशी खुशी हमें बोलते थे आज मीटिंग में नहीं जाना है, मम्मी आज आप घर में क्यों, मीटिंग में नहीं जाना है, क्योंकि उसको ये पता है कि उसको जो चाहिए वो मिलने वाला है, अगर वो मीटिंग में जाएगी तभी मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो इस तरह से घर से मोटिवेशन मिलेगा, अंदर से मोटिवेशन मिलेगा और फिर हमें अपना जो एटीट्यूड है वो नो एक्सक्यूज एटीट्यूड बनाना पड़ेगा। बिल्कुल कुछ भी हमें रीज़न नहीं बताना इस बिज़नेस को ना बिल्ड करने के लिए, बल्कि कुछ रीज़न होना चाहिए इस बिज़नेस को क्यों बिल्ड करना है। इसीलिए तो हमने बोला था कि वो ड्रीम हमारा स्ट्रांग होना चाहिए, तो हमने बिल्कुल एक्सक्यूज़ नहीं दिया। लेडीज़ हुए तो बहुत बार ऐसे होता है कि बहुत एक्सक्यूजेस होती है उनके पास, आज हमारे यहाँ मेहमान आ गए, आज इसकी शादी है, उसका बर्थडे है, ये प्रोग्राम है, वो प्रोग्राम है, इधर जाना उधर जाना, लेकिन हमने प्रायोरिटी सेट की थी, तो हमें प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी कि कौन सी चीज़ को हमें फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है ताकि हम अपने ड्रीम की तरफ जाए, ताकि इस बिज़नेस में हम आगे जाए, वो प्रायोरिटी सेट करना पड़ेगा। हमने कभी हमारे बच्चों के एग्ज़ाम आए, बल्कि जब हमारी डायमंड शिप हो रही थी मेरा बेटा 12th में था, सो आज भी बहुत सारे 12th और 10th के एग्ज़ाम हो रहे थे तो बहुत सारे लोग नहीं आ रहे थे मीटिंग में, वो बोलते थे कि अभी बच्चों के एग्ज़ाम है वो होने दो उसके बाद। सो सही टाइम तो आता ही नहीं है, कल तो कभी आता ही नहीं है, आज जो करेंगे वही सही है, हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आता रहेगा। लेकिन हमने क्या किया था, अपने बच्चों, मेरा बच्चा 12th में था तो मैंने उसको बोला था, जैसे हमें ड्रीम की एक्सरसाइज करने के लिए पता चल चुका था हम ब्रिज सिस्टम के साथ रह के कि ड्रीम में कितनी पावर होती है, सो मैंने अपने बच्चों को बोला था कि तू 12th में है तो लोग जैसे ही रिजल्ट आएगा 12th का, लोग पूछेंगे कि आपके बेटे को कितने मार्क्स मिले या वो पास हो गया, सो कितना मार्क्स आया। तो मैंने उसको बोल दिया था कि जैसे लोग मुझे पूछेंगे मैं जवाब नहीं दूंगी, जवाब तुझे तू देना है, फोन आया तो मैं तुझे फोन दे दूंगी,
कि उसको पूछो कि उसको कितने मार्क्स आए हैं, तो उस तरह से स्टडी कर कि जब भी लोगों को पूछने के बाद बताना पड़ेगा कि मुझे कितने मार्क्स आए, तो अगर आपको कॉलर ताट करके जवाब देना है या मुंडी नीचे डाल के जवाब देना, ये तेरे ऊपर है, तो उस तरह से तू स्टडी कर। तो फिर उसको पता चला कि अरे मुझे अगर अच्छा सा जवाब देना है तो मुझे अच्छे मार्क्स आने चाहिए, वो अपने आप पढ़ने लगा। फिर भी हमने एक मीटिंग मिस नहीं की, सारे फंक्शंस, हमारे अपॉइंटमेंट, सब कुछ हमारा वैसे के वैसे था। मेरा बेटा जब 12th में था, हमारी डायमंडशिप थी, मैंने कोई एक्सक्यूज नहीं बनाया, लेकिन बेस्ट पार्ट हमारी डायमंडशिप एक हाथ में थी और मेरा बेटा फर्स्ट क्लास से पास हुआ था। सब यहाँ पर होता है कि हम क्या सोचते हैं, तो इस तरह से एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए। जैसे हम डायमंड से EDC जा रहे थे, सो मेरी बेटी की डिलीवरी का टाइम था, सो सेकंड डिलीवरी थी उसकी, तो मुझे लगा था कि वो शायद वहीं पर रहेंगी, लेकिन वो मेरे पास आ गई, तो मुझे कोई चैलेंज नहीं लगा, मुझे तो EDC शिप कंप्लीट करनी ही थी। सो मैंने क्या किया, मैं सुबह जल्दी उठ के, आपको पता है अगर कोई छोटा बच्चा घर में आता है तो उसको नहलाना, मॉलिश, ये वो, सुबह का इतना टाइम जाता है उसमें, लेकिन फिर भी मैं सुबह जल्दी उठ के सब कुछ रेडी करके 11 बजे तक पूरा काम ख़त्म करके उसकी बड़ी बेटी को लेके मैं डेमो के लिए और अपॉइंटमेंट के लिए बाहर जाती थी। लेकिन मैंने एक्सक्यूज नहीं किया, लेकिन फ़ायदा मुझे ही हुआ, क्योंकि जब मैं अपनी ग्रैंड डॉटर को लेके जाती थी, लोगों को लगता था मेरी बेटी है। सो लोग पूछते थे कि कौन है, मैं बोलती थी ग्रैंड डॉटर, वो बोलते थे क्या बात कर रही हो, अब करती क्या हो, तो मुझे और ज़्यादा आर्टिस्ट और न्यूट्रलाइट के बारे में बताने का मौका मिलता था, और मैं जाती थी डेमो करने के लिए, होम केयर, पर्सनल केयर, लेकिन खूब सारा मैं वॉल्यूम लेके आती थी आर्टिस्ट एटीट्यूड का। सो वो मुझे फ़ायदा ही हुआ। सो जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, एक्सक्यूज मत बनाओ, जैसे हमने कभी एक्सक्यूज नहीं बताया। सो बच्चे छोटे हैं, बड़े हैं, जैसे भी हैं, अगर आप उनको ठीक से डिसिप्लिन करेंगे, उनको ठीक से बताएंगे, सो उसका फ़ायदा हमें भी होगा, बच्चों को भी होगा। सो हमने बच्चों के बर्थडे, जब छोटे बच्चे होते हैं तो लोगों को बहुत बर्थडे के मतलब माइंडसेट होता है कि बर्थडे है, मनाना चाहिए, फर्स्ट बर्थडे। जब हम बच्चों का फर्स्ट बर्थडे मनाते हैं, उस बच्चे को कुछ भी समझता नहीं कि क्या चल रहा है, कुछ नहीं समझता। एक साल बच्चे को वो रोता रहता है, ये वो पकड़ता है, वो पकड़ता है, ये क्या दे रहा है, वो कुछ नहीं समझता, वो परेशान हो जाता है, लेकिन हम ही ज़्यादा आनंद लेते हैं। सो हमने बर्थडे नहीं मनाया। और दूसरी चीज़, सेम डे ही मनाना चाहिए, किसने बताया। सो हमारे बेटी का बर्थडे 20th March अभी परसों ही हुआ, हम जाके मिलके आए उसे। सो हम क्या करते थे, हमेशा इस तरह का BBS या मेगा फंक्शन हमेशा उसी दिन आया करता था। सो हम लोग क्या करते थे, एक दिन पहले मनाते थे या बाद में मनाते थे, बच्चों को नहीं पता कि वो 20th को पैदा हुए या 21st को हुए, बस उनको कुछ नया कपड़ा चाहिए, केक काटा, कुछ खिलौना मिला, वो खुश, हम भी खुश, कुछ लोग आए, उनके फ्रेंड्स आए। सो हमने पहले दिन मनाया, एक हफ्ते बाद मनाया, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि किस दिन आप मना रहे हो, लेकिन इसका फ़र्क पड़ता है कि उस दिन आपने फंक्शन मिस किया और बर्थडे मनाया, या बर्थडे कहीं और दिन मनाया और उस फंक्शन को आके आपने कुछ सीखा, इससे फर्क पड़ता है। जो हमने किया, तो हमारे बच्चों के जो भी बर्थडेज होते थे, सेम डे चैलेंज आया तो हमने नेक्स्ट डे मनाया, और कभी मनाया। कभी शादी आ जाती है, लोगों को लगता है कि शादी में जाना ही चाहिए, अब क्या करें, शादी में आप नहीं जाएंगे तो आपके फंक्शंस में कौन आएगा। सो वो गलत सोच है। हम लोग क्या करते थे, जब भी कभी किसी की शादी उसी दिन है जिस दिन फंक्शन है, तो हम लोग थोड़ा सा जल्दी जाते थे या बहुत लेट जाते थे, तो ताने भी मिलते थे हमें, एमवे वाले आए, अभी तो सबका खाना भी हो गया, अभी इनको खाना भी नहीं बचा, ताने भी सुनते थे, लेकिन कुछ फ़र्क नहीं, हम उनके साथ एंजॉय करते थे, हंसते थे, हम बोलते थे बचा पूछा दे दो, नहीं तो हमारे घर में है अपना ड्रिंक, हम जाके पी सकते हैं। सो इसी तरह से हम जाते थे, उनको सिर्फ गिफ्ट मिला वो खुश, उनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि शादी के मुहूर्त के टाइम आप आए या कब आए, लेकिन उनको गिफ्ट मिला वो खुश। तो हम जाते, या कभी बाहर जाना पड़ता, बॉम्बे में जाना पड़ता है किसी फंक्शन में, तो हम पहले दिन या नेक्स्ट डे जाते थे, हम उनको हल्दी कुमकुम लगाया, बड़ा सा बॉक्स हाथ में पकड़ाया, खुश, क्योंकि गिफ्ट आया तो आपका प्रेजेंट ही लग गया उस फंक्शन के लिए। तो इस तरह से हमने प्रायोरिटी सेट की थी, पर किसी फंक्शन के लिए, किसी और किस चीज़ के लिए हमने कोई फंक्शन मिस नहीं किया। तो इस तरह से ये
प्रायोरिटी हमें सेट करनी पड़ेगी। घर में जब हम होते हैं, कुछ भी काम नहीं होता हमारे घर में, तब हमें क्या करना है? अभी अपॉइंटमेंट बुक नहीं हुई है, ऐसे तो नहीं कि हर दिन अपॉइंटमेंट बुक होती है, लेकिन कभी कभी हम खाली भी रहते हैं, उस टाइम हमें क्या करना है? हमेशा सीडी सुनते रहना है जो हमने किया, जो भी सीडीज मिलती है हमें सुनना है, वीडियो सीडीज देखना है। सीरियल देखने में लोग कितना टाइम वेस्ट करते हैं, आधा आधा घंटे की तीन चार सीरियल ही वो सीरियल देखते रहते हैं, पर हम लोग वो नहीं देखते, पर अपनी वीसीडी जो होती है, जो सेलिब्रेशन सीरीज होती है, वो हम देखते हैं, ताकि उससे हम कुछ सीखे, कुछ मोटिवेशन हमें मिले। तो इस तरह से सीडीज सुनना ही पड़ेगा। जब हम इस बिजनेस में आए थे, जो वीसीडी तो थी नहीं उस टाइम, ऑडियो कैसेट हुआ करती थी, और वो भी जब शुरू शुरू में हम बिजनेस में आए थे, पूरी इंग्लिश में हुआ करती थी, जो कि मुझे कुछ समझ में नहीं आता था इंग्लिश, फिर भी ये मुझे बोलते थे कि सुनो। मुझे समझ में नहीं आता था, सब ऊपर से जा रहे, क्या सुनूं, लेकिन ये बोलते थे सुन ले, नहीं समझा तो भी पता, कुछ फर्क नहीं पड़ता, मैं सुन ले। तो मुझे समझ में नहीं आता था, ऊपर से जाए क्या फर्क पड़ता है, सीडी चल रही है मैं सुन रही हूँ। तो इस तरह से सीडी सुनना बहुत जरूरी है। लेकिन आज मैं जब सीडी सुनती हूँ, मैं हाथ में नोटपैड लेके बैठती हूँ, जो सीडी में मुझे अच्छा लगता है मैं पास करके वो लिख लेती हूँ, ताकि मुझे थोड़ा उससे मोटिवेशन मिलता है, कुछ सीखने को मिलता है, कुछ अपने आप को चेंज करने के लिए इजी हो जाता है। सो सीडी सुनना बहुत बहुत ज़रूरी है। उसके बाद जब आप रात को सोने जाते हैं, तब एक बुक पढ़ना, क्योंकि हमारी वो आदत है, जब हम रात में जाते हैं हम बुक पढ़ते हैं, और इतनी अच्छी बढ़िया बुक हमें सिस्टम के थ्रू रिकमेंड करते हैं, किए जाते हैं, जिससे हम बहुत सीख सकते हैं। मैं तो एटलीस्ट बहुत सीखी हूँ बुक से, क्योंकि मेरी लाइब्रेरी थी, या बिजनेस में आने से पहले मैं लाइब्रेरी भी चला रही थी, इतने बड़े बड़े बुक्स थे मेरे लाइब्रेरी में, लेकिन मैं बुक पहले से पढ़ती थी, मुझे आदत थी शॉप में बैठ के बुक पढ़ने का, लेकिन उससे मैंने कब कुछ सीखा नहीं। लेकिन जैसे ही इस बिजनेस में आए, और कुछ बुक्स हैं जिससे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। मैं तो बोलती हूँ कि जो सक्सेस प्रिंसिपल्स है, वो हमें इस सिस्टम के थ्रू, इस बुक्स के थ्रू पता चल जाती है। बहुत सारे बड़े बड़े लोग जो होते हैं, अगर आप यू कैन विन बुक है वो अगर पढ़ेंगे, मेरा वो बहुत फेवरेट बुक है, और मैं बुक पढ़ने बैठती तब भी मेरी डायरी होती है, जो मुझे बुक में अच्छा लगता है, वो मुझे जो हिट करता है वो मैं नोट कर लेती हूँ, लिख के लेती हूँ, ताकि वो मुझे बार बार उसका फ़ायदा होता है। तो इसी तरह से वो बुक जब पढ़ते हो आप, तो पता चल जाता है कि जो लोग सक्सेसफुल बन चुके हैं, उन लोगों ने बहुत अलग, बहुत हालांकि लाइफ होती है उनकी, बहुत चैलेंजेस लाइफ में आते हैं, तब जाके उनको सक्सेस मिलता है। लेकिन जैसे हम लोगों की सोच क्या होती है कि जैसे हम बिजनेस में आए, जैसे हम कुछ करना लगे, तो मुझे चैलेंजेस भी नहीं चाहिए लेकिन सक्सेस भी चाहिए, तो ऐसे नहीं होता। आप जो भी सक्सेसफुल लोगों को अगर देखेंगे, तो उनके पास इतने चैलेंजेस थे, इतने चैलेंजेस से वो गुजरे हैं, इसीलिए तो भगवान ने ये दिया, क्योंकि भगवान भी वो टेस्ट करता है कि इतना बड़ा सक्सेस मैं उनको देने वाला हूँ, इतना पैसा, ये सारी चीज़ें मैं उनको देने वाला हूँ, तो ये सारा मतलब वो सस्टेन कर पाएंगे कि नहीं, वो देने के लायक है कि नहीं, उसका वो टेस्ट करता है। और इसीलिए बार बार जैसे ही आपको ऐसे लग रहा है कि आपको बहुत चैलेंजेस आ रहे हैं, समझो आपका सक्सेस बहुत पास है, क्योंकि जैसे भगवान सोचता है कि आपको सक्सेसफुल बनाना है, ये सारी चीज़ें आपको देने वाला है, जितना सक्सेस देगा उससे चार गुना वो चैलेंजेस देगा, और उस चैलेंजेस को पार करके अगर आप आगे जाओ या जाने के लिए तैयार है, तो सक्सेस हमारे सामने है। तो इस तरह से नो एक्सक्यूज एटीट्यूड बहुत बहुत ज़रूरी है, और ये सब अगर करेंगे तो इतना बढ़िया लाइफ आज हमारे सामने है। जैसे मैंने बताया कि कोई चिंता नहीं, बहुत कुछ आज हम लाइफ में अपनी चॉइस से कर सकते हैं। तो यहाँ बैठे हुए हर एक आदमी को, हर एक लेडी को ये मौका है आज, लेकिन सिर्फ अपने आप को चेंज करना, कुछ प्रायोरिटी सेट करना है, नो एक्सक्यूज एटीट्यूड करना है, अपना रोल क्या है वो अगर आप समझ जाते तो हम अपने लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हैं। ऐसे ऐसे कंट्रीज में आप घूमोगे जिस कंट्री का कभी नाम भी नहीं सुना था, जैसे आज हमारे साथ हो रहा है कि कभी हमने किसी कंट्री का या किसी शहर का, सिटी का नाम नहीं सुना, ऐसे ऐसे कंट्रीज, ऐसे सिटीज में हम जा रहे हैं, इतना इंजॉय कर रहे हैं। जैसे इन्होंने बोला कि जब हम लोग EDC के बाद फर्स्ट क्लास गए थे, वहाँ का ट्रीटमेंट और वहाँ का वो एटमॉस्फेयर देखने के बाद, तो इतनी खुश थी मैं, थोड़ा सा आंखें बंद करके मैं
पांच मिनट के लिए सब मेरे आंखों के सामने से गया कि कितने लोगों ने ना बोला, कितने लोगों ने ताने मारी, कितनी बार हमने बेल बजाया, लोगों ने दरवाजा नहीं खोला, कुछ फर्क नहीं पड़ता। आज मैं फर्स्ट क्लास में आई, मैं सब भूल चुकी हूँ, कुछ फर्क नहीं पड़ता। से इतना बढ़िया लाइफ आज हम जी रहे हैं, आपके पास भी वही है, थोड़ा सा अपने आप को चेंज करना है। सो मैं यहाँ पे आपको एक चैलेंज दे के जाती हूँ कि आज यहाँ पर हम आए, जो भी आपके साथ बातें की वो सुनने के बाद अगर आपने अपने आप को एक चैलेंज दिया कि डायमंड बन के नेक्स्ट एपीडी हमारी पूना में आके हमारी टीम के साथ आपकी स्टोरी शेयर करेंगे, तो हम यहाँ आए, इसका बहुत ही बढ़िया, हमें अच्छा लगेगा। सो थैंक यू वेरी मच एंड हियर इज माई क्राउन। थैंक यू। वंडरफुल वंडरफुल। दोस्तों, एक ऐड आपने सुना होगा, एन आइडिया कैन चेंज योर लाइफ, बट वेरी इंपॉर्टेंटली उसका नेक्स्ट पार्ट ये है, वुमन कैन चेंज योर आइडिया। सो ये बिजनेस में अगर आपको एक स्ट्रांग पावरफुल बिजनेस बनाना है तो यू कांट अंडर एस्टिमेट द वुमन पावर, दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। इनफैक्ट मैरिज के बारे में आई हैव अ वेरी गुड कोट, मैरिज इज लाइक अ वाइटामिन, वी सप्लीमेंट ईच अदर्स मिनिमम डेली रिक्वायरमेंट, क्योंकि हम लोग न्यूट्रिशन के बिजनेस में है ना। सो दैट्स वाई यू नो अ वुमन, वुमन की रिक्वायरमेंट क्या होती है, बिकॉज आई वॉन्टेड टू बी अ गुड फादर, गुड सन, गुड हजबेंड। सो वेरी इंपॉर्टेंटली आई नीड टू अंडरस्टैंड, अ वुमन फ्रॉम बर्थ टिल 18 शी नीड्स गुड पेरेंट्स, फ्रॉम 18 टू 35 शी नीड गुड लुक्स, और 35 टू 55 शी नीड्स गुड पर्सनैलिटी, एंड आफ्टर 55 शी नीड्स कैश। सो अगर यू नो दिस इज, ये बिजनेस में आने के बाद बहुत सारी चीजें सीखने को मिली। मैरिज तो हो जाता है, हमारा मैरिज तो आपने सुना कि हमारा तो बचपन में हमारे पेरेंट्स ने डिसाइड किया था, बट सक्सेसफुल मैरिज बनाने के लिए हमें काफी काम करना पड़ा। इट्स नॉट जस्ट यू नो आई लव यू बोला, इतना सा आसान नहीं है, तो सक्सेसफुल मैरिज नहीं बनता है। अगर एक सक्सेसफुल मैरिड लाइफ चाहिए तो यू हैव टू हैव अ लव, एंड लव इज लाइक अ मसल, यू हैव टू एक्सरसाइज इट, यू हैव टू वर्क इट, यू हैव टू स्ट्रेंथन इट। सो जो मैरिज आपके पास है, सो वी हैव यू नो थोड़ा सा हमने आगे जाके वी हैव मेड सम कमांडमेंट्स टू हाउ टू मेक योर टू मेक द सक्सेसफुल मैरिज। अगर आपकी शादी हो गई है तो एक सक्सेसफुल मैरिज कैसे बन सकता है, उसके बारे में हमने कुछ हमारी राय रखेंगे आपके सामने। सो नंबर वन, हस्बैंड वाइफ को सबसे पहली चीज ये करनी है कि दे शुड बी बीवेयर ऑफ द नेक्स्ट फाइट, मतलब अगला झगड़ा कब होने वाला है उससे बचना चाहिए आपको पहले। तो मुझे पता होता है कि कभी टेम्परेचर बिगड़ गया है, क्या हो गया, उनको मेरे बारे में पता होता है। सो आई विल ट्राई माई यू नो लेवल बेस्ट टू अवॉइड दैट फाइट, सो जिससे घर का संतुलन, घर का टेम्परेचर बना रहे, सो दैट कॉन्फ्लिक्ट्स होने वाले हैं। जब दो पर्सनालिटी है तो कॉन्फ्लिक्ट्स है, व्हेन चेंजेस आएंगे तो यू नो प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स है इसलिए चेंजेस होने वाले हैं, और चेंजेस होने वाले हैं तो चेंजेस के लिए सॉल्यूशंस होते हैं, सॉल्यूशंस होते हैं तो यू नो वेस्टेड इंटरेस्ट होता है, अलग अलग ओपिनियंस होते हैं, और अलग अलग ओपिनियन होते हैं इसलिए कॉन्फ्लिक्ट होते हैं। सो यू इन फैक्ट टू ग्रो इन द बिजनेस, टू ग्रो इन द लाइफ, यू द कॉन्फ्लिक्ट इज इनविटेबल, मतलब अगर आप कंस्ट्रक्टिव कॉन्फ्लिक्ट कर रहे हैं या कंस्ट्रक्टिव अगर आप चेंज मैनेज कर रहे हैं तो दैट इज द बेस्ट थिंग। सो नंबर वन थिंग व्हाट वी डू इज वी आर बीवेयर ऑफ द नेक्स्ट फ्लाइट। सेकंड चीज, हस्बैंड लोगों ने हमेशा एक चीज यू नो एक कंप्लेंट आपके बारे में होती है कि आपका ध्यान नहीं है मेरी तरफ, हर एक बीवी का ये कंप्लेंट है। सो हस्बैंड के लिए सबसे नंबर वन ये मेरा रिकमेंडेशन है, बी ए गुड लिसनर, बीवी की बात ध्यान से सुनो, मोबाइल देख रहे, पेपर पढ़ रहे, टेलीविजन देख रहे और बीवी वहां से बकबक कर रही, तो झगड़ा तो होने ही वाला है। अगर बीवी बात कर रही तो सब बंद करके पहले से सुनो, सो झगड़ा बच जाएगा। हेलो, आई एम ट्राइंग टू टेल यू हाउ यू कैन हैव अ पीस ऑफ माइंड, राइट? सो दैट इज हाउ यू नो बीवेयर ऑफ द नेक्स्ट फ्लाइट, बी अ गुड लिसनर, अप्रिशिएट यूर स्पाउस जेन्यूनली, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, राइट? सो आप अपनी जीवन साथी की तारीफ करना सीखिए, है कि नहीं? सो जेन्यूनली करना सीखिए, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो उसमें कुछ ऑनेस्टी होनी चाहिए, ऐसे ही कुछ पेड़ के ऊपर चढ़ा दिया ऐसा नहीं है, और बाद में कोई मजाक हो गया उनके साथ, तो ये अच्छी बात नहीं है। सो दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, रिफ्रेश यूर लव ऑलवेज, मतलब हमेशा आपके मैरिड लाइफ में प्यार ताजा रहना चाहिए। यू नो
हंसी मजाक हो रहा है एंड यू नो यू आर हैविंग फन, कुछ यू नो कभी कभी उनको जो चीज अच्छी लगती है मुझे शायद अच्छी नहीं लगती है, राइट right? मेरे फूड एटीट्यूड्स अलग है, उनके अलग है, उनकी हैबिट्स अलग है, मेरी हैबिट अलग है, मैं थोड़ा लेजी हूँ, शी इज वेरी पर्टिकुलर. ये हर घर में सब होता है, बट वॉट वी हैव डन, वी हैव वर्क इट वर्क ऑन. कभी कभी हम रोल चेंज कर लेते हैं, कभी कभी उनकी पसंद चीज मैं कर लेता हूँ, सो उनको थोड़ा सरप्राइज अच्छा ये लगता है उनको, राइट. नो बडी इज परफेक्ट, एक्सेप्ट इट. इफ यू आर लुकिंग फॉर अ परफेक्ट स्पाउस, इफ यू आर लुकिंग फॉर अ परफेक्ट डॉटर, परफेक्ट मदर, सॉरी दे डजंट एग्जिस्ट. ऐसा कोई भी नहीं है, बिकॉज वी आर ऑल सब्जेक्ट टू चेंज. जब शादी होती है तब बहुत प्यार होता है एक दूसरे के अंदर, लेकिन बाद में क्या होता है पता नहीं है, एक दूसरे का मुंह भी देखना पसंद नहीं करते. लेकिन शादी के उस वक्त जो प्यार है वो ही है, अगर हम लोग इसको समझे कि ये सारी चीजें होने वाली है. Nobody is perfect. We all make mistakes, right? Very important. Always protect mutual trust and respect. है कि नहीं? बीवी को काम वाली नहीं समझना है, उनको भी ऐसा नहीं समझना है. लोगों के साथ टीम के सामने रिस्पेक्ट रखनी है. हो सकता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, मैंने कुछ ट्रेनिंग में गलत बोले या और कुछ हो गया. वी कैन डेफिनेटली हैव सम डिफरेंट आर्ग्यूमेंट्स बट नॉट इन फ्रंट ऑफ द टीम. वी फाइट बट दरवाजा बंद करने के बाद, बच्चों के सामने नहीं, डाउनलाइन के सामने नहीं. वेरी इंपॉर्टेंट. सो हमेशा लोगों के सामने एक दूसरे का रिस्पेक्ट प्रोटेक्ट करना है. हर एक के गले में एक बोर्ड टंगा हुआ यू नो रहता है. अगर हमें चीज कुछ सीखनी पड़ती है ये बिजनेस में आके, यू नो हमें ये दिखता नहीं है बोर्ड हर एक के गले में टंगा हुआ होता है कि एवरीबडी सेज मेक मी फील इंपॉर्टेंट. अगर ये चीज हम जानते हैं तो बीवी को हम लोगों के सामने इंपॉर्टेंट फील करें तो यू नो शी विल डेफिनेटली कोऑपरेटिव, शी विल डेफिनेटली ट्राई टू हेल्प एंड हैविंग फन. सो मोस्ट इंपॉर्टेंटली हैव फन इन योर लाइफ, एंजॉयमेंट होनी चाहिए. क्लियर द मिसअंडरस्टैंडिंग इमीडिएटली. मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, हमारे यू नो अप्लायंस ने हमें क्लियरली बता दिया, संजय अगर आप अच्छा सपोर्ट चाहते हैं सरोज से, अपनी पत्नी से, तो एक चीज करो, अगर गलती तुम्हारी है तो सॉरी तुमको बोलना है, अगर गलती सरोज की है फिर भी सॉरी तुमको बोलना है. हेलो, सो दैट इज द फॉर्मूला. सो कुछ भी हो जाए सॉरी पहले मैं बोलता हूँ, इट्स गुड आई कैन टेल यू. सो उससे क्या होता है, घर का माहौल ठीक रहता है. क्लियर द मिसअंडरस्टैंडिंग जो भी है. कम्युनिकेशन, उन्होंने ऑलरेडी बताया कि कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए, उससे काफी सारे मिसअंडरस्टैंडिंग गलत होते हैं. प्रे टुगेदर, हस्बैंड एंड वाइफ, थैंक गॉड फॉर ब्रिंगिंग अस टुगेदर, राइट. एक इनोसेंट हस्बैंड की प्रेयर मैंने हाल ही में सुनी. वो हस्बैंड प्रेयर कर रहा था कि भगवान तूने मुझे बचपना दे दिया, वो भी वापस ले लिया. भगवान तूने मुझे जवानी दे दी, वो भी वापस ले ली. भगवान तूने मुझे बीवी दी, नहीं ज्यादा कुछ नहीं है, बहुत साल हो गए सिर्फ याद दिला रहा हूं. व्हाट इज योर प्रेयर? हेलो, आप अपने पार्टनर के बारे में प्रेयर क्या करते हो? सो डू यू थैंक गॉड फॉर गिविंग यू सच अ वंडरफुल पार्टनर, बिकॉज यू नो दैट नोबडी इज परफेक्ट, देर इज अ स्कोप फॉर इंप्रूवमेंट, और यू प्रे गॉड कि मेरे पार्टनर को लेके जाओ. आई डोंट नो. सो लाइफ इज फन, यू नो भगवान ने हमें ये जिंदगी दी है, तो अगर होम टीम के ऊपर हम लोग अच्छी काम करते हैं डेफिनेटली वी कैन इम्प्रूव अपॉन. और तीसरा रीजन हो सकता है, अगर हो सकता है आपकी 9 को स्टेप कर रहे हैं, होम टीम भी बहुत बढ़िया है, लेकिन फिर भी अगर आपका बिजनेस नहीं हो रहा है तो एक ही रीजन हो सकता है, यू डोंट ड्रीम बिग इनफ. आपके पास सपना नहीं है, आपके पास वो वजह नहीं है, आपके पास वो सेंस ऑफ अर्जेंसी नहीं है ये सब कुछ करने का. अदरवाइज मुझे नहीं लगता ये बिजनेस आपके लिए क्यों नहीं हो सकता है. देर इज नो स्कोप. अगर इफ यू हैव अ स्ट्रांग ड्रीम, यू नो फाइंडिंग आउट दैट व्हाई, इफ यू नो व्हाई, हाउ ऑटोमेटिकली कम्स, कैसे करना है ये जानना बहुत जरूरी है. कैसे फोन करूं, कैसे प्लान दिखाऊं, कैसे डेमो करूं, क्या फोन पे बताऊं ताकि मेरे लोग मेरे मीटिंग में आ जाए. डोंट वरी अबाउट इट. ये बिजनेस में वंस यू नो व्हाई, हाउ इज गोइंग टू कम ऑटोमेटिकली. If you know why, how is it going to come? I know my why very clearly. मेरा why clear था क्योंकि मुझे नौकरी नहीं करनी थी. अगर आपके पास you know, बहुत कम बार ऐसे होता है कि you have that clarity कि ये क्यों करना है. बहुत बार अभी आजकल तो 98 के जमाने में तो you know 25-30-40 हजार भी बहुत होते थे, लेकिन आजकल you know लोगों की income, you know हमारी economy इतनी तेजी से grow कर रही है, तो लोगों के पास बहुत सारा पैसा है, तो लोगों को ये पता नहीं चलता है कि मैं business ये क्यों करूं. I have a good lifestyle. मेरे पास अच्छी गाड़ी है, अच्छी नौकरी है, अच्छा इनकम है, अच्छी लाइफस्टाइल है, मैं भी फॉरेन वेकेशंस लेता हूं, तो एमवे बिजनेस क्यों करना है. बहुत बार यही पता नहीं होता है.
So finding out that why, working on your dream is very important. That's the whole point. Otherwise, अगर आप काम कर रही है बिजनेस में है just because you like it और आगे नहीं जा रही है आपकी गाड़ी, आपका बिजनेस आगे नहीं बढ़ रहा है, तो फायदा नहीं है. तो मेरे ख्याल से so that, this is the most important thing. हमने एक सिंपल एक्सरसाइज किया था, हमने यू नो आप भी कर सकते हैं, एक मिनट भी नहीं लगता है, सबके पास पेन और पेपर तो होगा. सो कैन यू राइट डाउन टॉप 10 थिंग्स यू वॉन्ट इन योर लाइफ? क्या हम 10 चीजें ऐसी लिख सकते हैं कि जो हमें अपनी जिंदगी में अभी चाहिए? वो क्या चाहिए, कौन सी चाहिए, मुझे पता नहीं है कौन सी चाहिए. जैसे मुझे नौकरी चाहिए छोड़नी थी, मुझे शोफर ड्रिवन गाड़ी चाहिए, मुझे घर चाहिए था, बहुत सारी चीजें हमने पूरी लिस्ट बनाई थी. सो ये 10 चीजें जब आप लिखेंगे एंड व्हेन यू लुक एट दोज 10 थिंग्स इन द लिस्ट, अभी आपको एक चीज करनी है कि विच इज दैट वन थिंग इन दैट लिस्ट. ये 10 जो आइटम आपने लिखे हैं, 10 जो ड्रीम आपने लिखे हैं, उसमें से एक ऐसी कौन सी चीज है जो आप चाहते हैं कि अगले 24 घंटे के अंदर आपके साथ हो जाए. दैट इज योर वाई, दैट इज वाई यू शुड बी डूइंग दिस बिजनेस. वो कौन सी चीज है पता नहीं है मुझे. हो सकता है डेट फ्री होना है, हो सकता है वेकेशन चाहिए, हो सकता है यू नो और कुछ चाहिए आपको, राइट? लेकिन वो 10 चीजों में एक चीज ऐसी कौन सी है कि जो आपको लगता है कि 24 घंटे के अंदर अंदर आपके साथ होनी चाहिए. दैट बिकम्स योर इमोशनल ड्रीम, दैट बिकम्स योर वाई टू बिल्ड दिस बिजनेस. क्यों ये कर रहे हैं? जैसे मैंने ऑलरेडी बताया, कंपनी इज ग्रेट, इतने सारे पेटेंट्स है, इतना सारा टर्नओवर है. चाइना में जो हुआ वो कुछ भी नहीं है उससे नंबर वन, उससे बढ़िया बिजनेस इंडिया में होने जा रहा है. आई कैन टेल यू, चाइना, यस, चाइना में इतना 4,000-4,500 यू नो कितने $4 billion का बिजनेस होता है. यूएस $4 billion का बिजनेस चाइना में होता है. बट वी आई थिंक चाइना स्टोरी से भी बहुत तगड़ी स्टोरी हमारी बन रही है. दैट इज वॉट वी ऑल द लीडरशिप बिलीव कि ये कंपनी जो कर रही है इतना सारा बहुत बढ़िया काम कर रही है. सो आने वाले कुछ सालों के अंदर देखेंगे, 5-10 सालों के बाद आप देखेंगे कि इंडिया में भी एमवे इंडिया का टर्नओवर भी इतना बढ़िया हो रहा है. लेकिन ये सब होने के लिए क्या मेरे पास वो सही वजह है ये बिजनेस बिल्ड करने की? डू आई हैव इनफ रीजन टू पुट दैट वट एवर एफर्ट्स आई नीड टू पुट देयर, द अमाउंट ऑफ एफर्ट्स, टाइम, वट एवर इट इज, वट एवर चेंजेस यू वॉन्ट टू डू इन योर लाइफ, जो कुछ भी करने के लिए तैयार है, वो सारी चीजें अगर आपके पास है तभी शायद ये हो सकता है. इमोशन, यू नो, वर्बलाइज, वाइटलाइज, यू नो, विजुअलाइज, हम बोलते हैं ना, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, यू नो, विजुअलाइज. क्या चाहिए, कब चाहिए, क्यों चाहिए, व्हाट यू आर रेडी टू सैक्रिफाइस टू अचीव योर गोल्स. पीपल विदाउट गोल्स आर डूम्ड टू वर्क फॉर द पीपल विद द गोल्स. जिनके पास अपने खुद के सपने नहीं होते हैं वो ऐसे लोगों के लिए काम करते हैं जिनके अपने सपने होते हैं. दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. सो विथ ऑल दैट एवरीथिंग इज गोइंग टू कम बैक टू मी कि डू आई हैव अ स्ट्रांग ड्रीम. यू नो जस्ट बिकॉज एमवे ने ये सब ज्वाइनिंग फ्री कर दिया, अभी कुछ भी नहीं है, इतना सब कुछ चेंजेस आ रहा है, सब हमारे लिए बहुत बढ़िया कुछ हो रहा है, इसका मतलब ये जरूरी नहीं कि मैं भी सक्सेसफुल हो जाऊंगा, राइट? इसमें भी मुझे अपनी प्राइस, जो मेरा शेयर है वो मुझे देना पड़ेगा, मेरी तरफ से जो भी कॉन्ट्रीब्यूशन है वो मुझे देना पड़ेगा इसमें. और अगर मैं वो दे सकता हूं तभी ये सब कुछ पॉसिबल है, तभी ये सब कुछ मुमकिन है. सो व्हाट डू यू वांट, व्हेन डू यू वांट, पुट अ डेट, क्या चाहिए, कब चाहिए, एंड व्हाट यू आर रेडी टू सैक्रिफाइस टू अचीव योर गोल्स, टू यू नो क्या क्या चेंजेस. हमने बर्थडेज नहीं किए, हमने अपने जो फेवरेट जो चीजें थी वो सब हमने गिव अप कर ली फॉर द टाइम बींग, बट नाउ वी एंजॉय द लाइफ. सो टाइमिंग के लिए ये सब छोड़ना पड़ेगा, नॉट फॉर द परमानेंटली. लेकिन अगर हम लोग थोड़े समय के लिए ये सब चेंज करने के लिए तैयार है, एक कंस्ट्रक्टिव ये चेंज जो आने वाला है उसको अगर हम लोग कंस्ट्रक्टिवली मैनेज करें, उसको फेस करें, उसके लिए तैयार हो जाए. ये जगह सिर्फ हमारे लिए है ऐसा नहीं है, दिस इज नॉट अ मोनोपोली. ये कुछ लोगों के लिए जगह नहीं बनी है, ये सबके लिए जगह बनी है. लेकिन आप तभी यहाँ पर आ सकते हैं जब ये सारे चेंजेस, ये सारे बदलाव, ये सारा एफर्ट, ये सारी प्राइस आप पे करने के लिए तैयार है. संजय और सरोज ने ये किया है, आप में से बहुत सारे लीडर्स ने किया है, अब आपकी बारी, नाउ इट्स योर टर्न. सवाल ये है कि आर यू रेडी फॉर इट, क्या आप ये सब करने के लिए तैयार है, या अगेन 2 साल के बाद या 5 साल के बाद फिर से हम, अरे यार काश हमने कर लिया होता,
काश उस वक्त मुझे करना चाहिए था, अभी तो थोड़ा लेट हो गया, उसी वक्त करना चाहिए था। अभी भी कुछ लोग बोलते हैं, हमारे फ्रेंड्स ऐसे बोलते हैं, आपने उस वक्त किया ना वो सही टाइम था करने का, अभी लेट हो गया। राइट, सो वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट दिस इज द राइट टाइम। Amway इज द बेस्ट बिजनेस अपॉर्चुनिटी ऑन द प्लैनेट अर्थ, सो दिस इज द राइट टाइम। एंड अगर मैं नहीं करूंगा तो और कौन करेगा? मेरी फैमिली को अच्छी लाइफस्टाइल देना, उनको एक सिक्योर्ड लाइफस्टाइल देना, मेरे सपने पूरे करना, ये सब मेरी जिम्मेदारी है। आई हैव टू टेक दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी, आई कांट अवॉइड दैट। कब तक मैं अपने आप को फूल बनाता रहूंगा? कब तक, कितनी कितने देर तक, कितने सालों तक मैं अपने आप को चीट करूंगा? सो स्टॉप लाइंग टू योर सेल्फ, आज नहीं करेंगे, कल करेंगे, ये नहीं होगा, आज नहीं, ये होने के बाद करेंगे, वो होने के बाद। स्टॉप दैट प्रोक्रास्टिनेशन, लेजीनेस। यू नो, दुनिया में दो ऐसे जो सीन्स है जिसके अराउंड सारा ये सब गड़बड़ होता है, एक है लेजीनेस, दूसरा है इम्पेशंस। लेजीनेस और इम्पेशंस, हम लोग आगे ढकलते हैं, यू नो, प्रोक्रास्टिनेशन, बाद में करेंगे। और कभी कभी चाहिए तो किसी भी तरह भी चाहिए, गलत तरीके से क्यों नहीं हो, वो चाहिए। राइट, सो वी हैव टू बिल्ड इट राइट, बिल्ड इट वंस, कम आउट ऑफ दैट लेजीनेस। व्हाई आई हैव बिल्ड अ बिजनेस? बिकॉज आई एम लेजी, बिकॉज आई वॉन्ट ऑल द संडेज इन माई कैलेंडर, दैट्स द रीजन आई हैव बिल्ड इट। आई डोंट वॉन्ट टू गो टू वर्क टुमारो, ऐसी जगह नहीं जाना चाहता मैं, जाना जहां जाना नहीं चाहता। सो अगर ये चाहिए तो आई हैव टू हैव दैट फ्रीडम फॉर टेकिंग डिसीजन, आई शुड सिट एट होम एंड एंजॉय दैट फ्रीडम। सो अंडरस्टैंड दैट, सो लेजीनेस एंड इम्पेशंस आर द टू थिंग्स विच विल होल्ड यू बैक। करेंगे तो किसी भी तरह करेंगे, नहीं तो बाद में करेंगे, बाद में करेंगे, बाद में करेंगे। राइट, सो ये जो चीज है ये हमें अपनी जिंदगी से हटानी पड़ेगी। मेरे ख्याल से एमवे इंडिया इज रेडी, ब्रिट वर्ल्ड वाइड इज रेडी, और योर अपलाइन इज रेडी, और हम चाहते हैं कि आप भी इसी तरह से एक स्ट्रांग डिसीजन लेके, अपने आप को डिसिप्लिन करके ये स्टेज के ऊपर आ जाए, और हमें बहुत खुशी होगी, हम लोग साथ में एंजॉय करेंगे ऑन द बीचेस ऑफ द वर्ल्ड। सो थैंक यू वेरी मच, एंड बैक टू द होस्ट। थैंक यू।